आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी इंडिया न्यूज के बुलेटिन आने दक्कन की खबरों में सबसे पहले देखेंगे हदीस शरीफ। गुल अज़र खताम हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम انا خاتم النبيين لا نبي بعدي بخاری و مسلم میں آخری پیغمبر ہوں میرے بعد کوئی نبی نہ پیدا ہوگا۔ تفصیلی خبروں سے پہلے ڈالیں گے ایک نظر آج کی اہم ہیڈ لائنز۔ ہریش راؤ نے کہا ریاست میں زرعی مقاصد اور پانی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے دنیا کا سب سے بڑا لفٹ اریگیشن پروجیکٹ کالیشورم ایک زندہ مثال۔ اور پرائم فنکشن ہال ملاڈیو پلی میں پولیس کی جانب سے علاقے کے روڈی شیٹرز کے لیے ایک شعور بیداری پروگرام۔ کمشنر آف پولیس انجنی کمار کی صحافتی کانفرنس، ایسٹ زون پولیس امبرپیٹ نے سیل فونز کا سرقہ کرنے والے 30 سارقوں کو کیا گرفتار۔ سرخیوں کے بعد بڑھتے ہیں تفصیلی اور اہم خبروں کی جانب۔ شمس آباد میں آج گریجویٹس کے ساتھ ایک اجلاس میں ریاستی وزیر برائے خزانہ ٹی ہریش راؤ نے کہا کہ ریاست کے قیام کے بعد سے علاقے تلنگانہ کی ترقی کے لیے ٹی آر ایس حکومت نے جو اقدامات کیے ہیں اس کی سارے ملک میں نظیر نہیں ملتی۔ ریاست میں زرعی اقراص و مقاصد کے لیے پانی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے دنیا کا سب سے بڑا لفٹ اریگیشن پروجیکٹ کی کالیشور میں تعمیر اس کی ایک زندہ مثال ہے۔ اس اجلاس میں مقامی ایم ایل اے پرکاش گوڑ و دیگر نے بھی شرکت کی ہے۔ وزیر موصف نے گریجویٹ طبقے سے اپیل کی کہ وہ ٹی آر ایس پارٹی کی امیدوار وانی دیوی کو کامیاب بنائے۔ అసలు ఇంతకుముందు హిస్టరీ చూస్తే లాస్ట్ 60-70 ఇయర్స్ ఆఫ్ తెలంగాణ చూస్తే ఏ సంవత్సరం కూడా 30-35 లక్షల ఎకరాల కంటే వరి సాగు జరగలేదు. టుడే వీఆర్ టచింగ్ క్రాస్ ఆంధ్రప్రదేశ్లో వైజాగ్ స్టేషన్ అమ్మేస్తామని చెప్పింది, ప్రైవేట్ పనులు చేస్తామని చెప్పింది. తెలంగాణలో ఉండే బిహెచ్ఎల్, బీడిఎల్, రైల్వే, బిఎస్ఎన్ఎల్ అన్ని ప్రభుత్వ రంగ సంస్థల్ని కూడా స్లోగా ప్రైవేట్ పనులు తీసుకుపోతున్నారు. పబ్లిక్ సెక్టర్ అందరినీ కూడా ప్రైవేట్ పనులు తీసుకుపోతున్నారు. పబ్లిక్ సెక్టర్ను ప్రైవేట్ పరం చేయడం అంటే మీరు ఒకటి బాగా గమనించాలి, కాన్స్టిట్యూషన్గా డాక్టర్ అంబేద్కర్ గారు ఇచ్చినటువంటి రిజర్వేషన్స్ కోల్పోవడమే కాదు. ఇవాళ పబ్లిక్ సెక్టర్లో మనకి ఎస్సీ ఎస్టీ బీసీ ఉమెన్ రిజర్వేషన్ ఉంది. మనకి టుమారో ఎల్ఐసీస్ గెట్ ప్రైవేటైజ్, ఒక మల్టీనేషనల్ కంపెనీ, ఒక ఫారిన్ కంపెనీ వచ్చింది అనుకోండి, వాళ్ళు రిజర్వేషన్ ఇస్తారా? మరి ప్రభుత్వ రంగ సంస్థగా ఉంటే మా మహిళకు, మా బీసీకి, మా ఎస్సీకి, మా ఎస్టీకి రెండు రిజర్వేషన్స్ కదా. అంటే ఇండైరెక్ట్లీ రిజర్వేషన్ కాలరాసేటువంటి ప్రయత్నం చేస్తున్నారు. పబ్లిక్ సెక్టర్ మొత్తం ప్రైవేట్ పని చేస్తూ ఉన్నారు, మొత్తం ప్రభుత్వ రంగ సంస్థలను అమ్మేస్తూ ఉన్నారు, ఫారిన్ డైరెక్ట్ ఇన్వెస్ట్మెంట్ని ప్రోత్సహిస్తూ ఉన్నారు. అంటే ఎటువైపు పోతా ఉంది, ఏ రకమైనటువంటి మనం ఈరోజు చేస్తున్నాం? వాళ్ళు చెప్పిన 2 కోట్ల ఉద్యోగాలు ప్రతి సంవత్సరం కల్పిస్తాం. ضلع رنگاریڈی کے شاد نگر حلقہ اسمبلی میں ضلع گریجویٹ کے قانون ساز کونسل امیدوار وانی دیوی کی تائید میں ایک انتخابی جلسہ منعقد ہوا۔ اس جلسے میں بحیثیت مہمان خصوصی ریاستی وزراء ڈاکٹر وی سرینواس گوڑ اور سنگی ریڈی نرنجن ریڈی، اراکین پارلیمنٹ پی راملو، منی سرینواس ریڈی نے شرکت کی۔ اس جلسے میں اپنی مخاطبت میں ریاستی وزیر ڈاکٹر وی سرینواس گوڑ نے کہا کہ ٹی آر ایس پارٹی نے ریاست کے قیام سے لے کر ریاست کی ہمہ جہت ترقی کے لیے اہم رول ادا کیا ہے۔ انہوں نے گریجویٹ طبقے سے اپیل کی کہ قانون ساز کونسل انتخاب میں ٹی آر ایس امیدوار وانی دیوی کو کامیاب بناتے ہوئے ریاست کی ترقی کو مزید تیز تر کرنے میں اپنا اہم رول ادا کریں اور چیف منسٹر کے سی آر کے ہاتھ مضبوط کریں۔ సెల్ ఫోన్ నమ్ముకునే వాళ్ళు, పొద్దుగాలు లేస్తే సెల్ ఫోన్ నమ్ముతారు, నెట్ కరెక్ట్ ఉండాలి, వైఫై ఉండాలి, మనం పంపిన మెసేజ్ అందరూ చూడాలి, మళ్ళీ మాకు రిప్లై పెట్టదు, దీన్ని నమ్మి షబాస్ అని చెప్పాలి, ఈ మాయన పడి మాకు ఓటు పోడాలి. ఇక దీనికన్నా ముందు ఏం చేస్తారంటే 2 అంశాలు పెట్టుకుంటారు వాళ్ళు. ఒక దేశానికి మేమే భక్తులం, దేశానికి రక్షించిన వాళ్ళు మేమే అనేటట్టు క్రియేట్ చేయాలి. 2వది సెంటిమెంట్,
మతాన్ని రెచ్చగొట్టి ఓటు దండుకోవాలి. ఈ మూడు ప్రధానం కాగా ఆ పార్టీ భారతదేశంలో నడుస్తారు. మరి ఈ దేశంలో దాదాపు 20 పైగా రాష్ట్రాలు వాళ్ళ చేతుల్లో ఇవాళ పరిపాలిస్తుంది. నాలుగు రాష్ట్రాల జనాభా దేశంలో సగం జనాభా. ఉత్తరప్రదేశ్, రాజస్థాన్, బీహార్, కర్ణాటక కలుపుకుంటే దాదాపు భారతదేశంలో సగం జనాభా ఈ నాలుగు రాష్ట్రాల్లో ఉంటుంది. మన పక్కల్ని ఏ దాత కృష్ణ దాతరే కర్ణాటక ఉంది. మరి కర్ణాటకలో ఏం జరుగుతుంది? 20 కోట్ల ఉన్న జనాభాలో ఏం జరుగుతుంది? యువతకు ఏం చేస్తుంది? ఒక్క మాట చెప్పింది కోరటి గనగారు. ఉత్తరప్రదేశ్లో ఏం జరుగుతుంది? అమ్మాయిల పట్ల ఏ రకమైనటువంటి జరుగుతుందండి? అదే తెలంగాణలో ఏం జరిగింది? అమ్మాయిలు జోలికి వస్తే ఏ రకమైనటువంటి ట్రీట్మెంట్ జరిగింది? ప్రజలు ఏ తీర్పిచ్చింది? ఒక్కసారి అర్థం చేయాలి. దేశంలో ఎక్కడైనా కానీ జరుగుతున్నాయా? అసలు పేపర్లు కూడా రానియరు. హత్యలు, దోపిడీలు, పస్టించే గొంతులు పిసికేయడం, ఎవరైనా గట్టి మాట్లాడితే వాళ్ళను బెదిరించడం, కేసులు పెడతాం, భయపెట్టేయడం, ఏ మాత్రంలో ఎవరు గట్టిగా మాట్లాడితే వాళ్ళని ఎట్లా తొక్కాలని చెప్పి ఎత్తుతా ఉంటారు, ఎట్లా బెదిరియాలి. ఇది దేశ పరిపాలన. మీరు ఆలోచన చేయాలి. 20 కోట్ల ఉన్న జనాభాలో 20,000 కూడా దాటలేదు ఉద్యోగాలు వచ్చింది. प्राइम फंक्शन हॉल मिलारदीपली में मिलारदीपली पुलिस की जानिब से इलाके में रोडी शटर्स के लिए एक शौर बेदारी प्रोग्राम मुनाकिद हुआ है. इस प्रोग्राम की सदारत असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस राजेंद्र नगर संजय कुमार ने की, जबकि बहसियत मेहमान खसूसी DCP शमसाबाद प्रकाश रेड्डी ने की. इस मौके पर अपनी मुखातिबत में DCP ने कहा कि अगर कोई रोडी शटर अमन व अमान में नुक्स पैदा करता है तो फिर इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी. उन्होंने मजीद कहा कि रोडी शटर्स को चाहिए कि वो तमाम गैर समाजी सरगर्मियों को तर्क करते हुए राह रास्त पर अमल पैरा हों और समाज में इज्जत की ज़िंदगी गुजारें. इस प्रोग्राम में दीगर पुलिस अफसरान के अलावा रोडी शटर की कसीर तादाद मौजूद रही. पेश है हमारे नुमाइंदे मोहम्मद मोहसिन की ये रिपोर्ट. बिजनेस करना है, नया कहीं काम ना है तो फिर देखेगा कि रोडी शटर है, इनको नहीं देना है बोल के वो लोग देखेगा. अगर आप अच्छे बिहेवियर से है, जो भी हुआ है गलती से है से रहे तो अभी आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा. पुलिस भी कुछ केस में नहीं उधर हो रहा है, होने वाला है या तो कोई न्यूसेंस हो रहा है तो आप इमीडिएटली फोन भी आया है कि कुछ हो रहा है, कुछ न्यूसेंस हो रहा है तो इमीडिएटली आप 1200 फोन पुलिस आगे बोल के आपको बोलना है. नहीं तो कुछ गड़बड़ हो रहा है तो आप भी ऐसा हो रहा है SOD को बोलना है, नहीं तो लोकल पुलिस को बोलना है. अभी आपका शब्द का डर तो अभी से हम सबको बोल रहे हैं कि अच्छे तरीके से रहो, जो कि जहाँ आप अच्छा रहे हो आपके अंदर जो रॉडी शीट है वो हम क्लोज करेंगे. हाँ, इन्वॉल्व होना है. अगरवाल, सरगोपाल, राजकुमार तीनों मिल के हम पूरा रॉडीज को उधर का रॉडीज को भी इधर बुला रहे हैं, इधर का रॉडीज को भी उधर बुला रहे हैं और फोटो भी ले रहे हैं ताकि अभी आप सुबह. कमिश्नर ऑफ पुलिस हैदराबाद अंजनी कुमार ने एक सहाफती कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए कहा कि ईस्ट जोन पुलिस अंबरपेट की जानिब से सेलफोन्स का सरखा करने वाले 3 सारेखों सैयद मुजाहिद, मोहम्मद समीर, मोहम्मद नवाज को गिरफ्तार किया गया है. कमिश्नर ऑफ पुलिस ने बताया कि इनके पास से 9,50,000 के सेलफोन्स बरामद किए गए हैं. 8-10 फ़ोन मालिकान को उनके फ़ोन कमिश्नर ऑफ पुलिस अंजनी कुमार के हाथों वापस लौटाए गए. मैडम दशरथ रियलमी फोन विशाल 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 वाला फोन ईश्वरी. हैदराबाद सिटी पुलिस ईस्ट जोन के तरफ से अंबरपेट पुलिस स्टेशन लिमिट में 3 सेलफोन ऑफेंडर की गिरफ्तारी हुई और ये तीनों ऑफेंडर जो हैं सैयद मुजाहिद जो कि मिनरवा स्कूल लेन गीता मंदिर घाटकेसर मेडचल का रहने वाला है, मोहम्मद समीर जो कि ऑपोजिट शीश महल थिएटर अमीरपेट का रहने वाला है, मोहम्मद नवाज़ लालबाग अंबरपेट का रहने वाला है. ये लोग
छोटे छोटे वाइसेस के शिकार थे और बाद में उसी के तहत ये लोग सेलफोन स्नैचिंग में लग गए। और लास्ट जो क्राइम रजिस्टर हुआ 392 सेक्शन में, क्राइम नंबर 100/2021 ऑफ अंबरपेट, उसमें जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर हैं डी भिक्षापति एडिशनल इंस्पेक्टर और उनके पूरे टीम मिलकर 6 सेलफोन रिकवर किए। और उसके बाद में जो क्राइम टीम है अंबरपेट के, वो लोग लगातार मेहनत किए जिससे कि 58 सेलफोन्स का रिकवरी हुआ, जिसमें हमारे SHO बी मोहन कुमार, भिक्षापति शिवानंदम, अमजद सत्तैया, मोहन बाबू, अशोक, जगदीश, तबरेज, ये लोग सब मिलकर लगभग 58 सेलफोन का रिकवरी हुआ। सिर्फ जायदाद के लिए अपने सगे भाई को कत्ल करने के वाक़े पे जिला रंगारेड्डी के शंकरपली मंडल के मौजू पिंगुड़ में पेश आया है। तफसीलात के मुताबिक जायदाद के तनाज़े के चलते 50 साल यादैया के इसके खास भाइयों पांडू और श्रीवास्तु ने चाकुओं से हमला करते हुए बहिमाना कत्ल किया। बाद अज़ां कातिल भाइयों ने खुद को शंकरपली पुलिस स्टेशन में सुपुर्द कर दिया। गुज़िश्ता साल पुरानी हवेली में मौजूद निज़ाम म्यूज़ियम से सोने के टिफ़िन का डब्बा चुराने के इल्ज़ाम में मुलविस खून कौस चौबादी महमूद का रहने वाला बताया जाता है। इलाके में अपनी गैर समाजी हरकतों से आवाम को लगातार परेशान हरासा कर रहा है। कल शब इसने रात देर गए कई घरों पर दस्तक देकर हंगामा बरपा किया और इलाके की बरक़ी कट करते हुए हथियारों से दरवाज़ों पर हमले किए। साथ ही रास्तों पर अकेले जाने वाले राहगीरों पर भी हमला किया है, जिसके बाद मकामी नौजवानों ने आज इस खसूस में कमिश्नर ऑफ पुलिस अंजनी कुमार से अपील की कि वो इसके खिलाफ कार्रवाई करें। कौन तो भी मारा हो? कब करा ये काम? ये 4 बजे रात से सोने नहीं दिया, हमारे को हराम कर रहा, जा रहा आ रहा मार रहा, जा रहा आ रहा, पूरा के दरवाजों को मार के सामने वालों का दरवाजा तोड़ दिया, पूरा आने फोड़ दे रहा, कितने की तकलीफा दे रहा था। वजह क्या है करने की उन्होंने? कुछ भी ना साहब, बच्चे क्या बोलिए कि आके वो बच्चे को बोले कहते उसको तो मेरे को मारा, उन्हें बोले तो आके पूरा को लड़ लड़ के तुम्हारे बच्चे को मारे क्या कोई भी? तुम्हारे बच्चे को मारे देखो। क्या नाम है बच्चे का आपके? क्या नाम है बच्चे का आपके? मेरे बच्चे का नाम अहमद है। अहमद नाम है। कितने बजे? सुबह 4 बजे। कितने लोग आते हैं? कितने लोग आते हैं? लगा 3 जाने थे। कौन कौन थे? क्यों लगा? कुछ हथियार वगैरह थे क्या उनके पास? जंबिया है, इतना बड़ा जंबिया है इसके हाथ। अच्छा, गाड़ी पे मारा तो जंबिया टूट गया, तो यहाँ उठा लेके ले जाओ। अच्छा ठीक, क्या नाम है मैम आपका? फजलान। कौन सा एरिया है ये? वादिया महमूद। ये लाया जलाने के पास, अब पूरा टी जला दे तो इनका भले को डर के काफ भी मरे वाले बच्चे जा रहे थे, मैं नहीं थी इधर, बच्चे उधर रहते थे, ये लोगों को कुछ भी खबर नहीं थी, मैं इधर रहती थी। तोड़ के ये गेट तोड़ दिए, वो तोड़ दिए रात में 3 बजे, रात 3 बजे 4 बजे के बीच की बात है। ये लोग ऐसे वहाँ के मार नहीं कर रहे, हम सो रहे थे, हमारे को मालूम नहीं, ये ऑटो को मार के जो है ये ऑटो तोड़ दिए। जी क्या है? हम लोग सो रहे, आवाज पुकारे आए, चीखा है, तो हमारे कौन है क्या है की बोल के हम लोग बाहर निकले तो कोई भी नहीं थे। मालूम पड़ा बस्ती वाले सब बोले कि भाई ऐसा जो है यहाँ कोई लोग आए, बच्चे आए, 5-6 जने थे आए, ऐसा मारे या मारे वो दूसरे घरों पे ही मारे, ऐसा करे ऐसा जो है जुलूम करके चले जा रहे हैं। कितने जने थे? 5-6 जने। हमारे को मालूम ही नहीं वो कौन है, हमारी क्या उनसे कुछ हम पहचानते नहीं, जानते। और अब आखिर में डालेंगे एक नज़र आज के अहम हेडलाइंस पर। हरीश राव ने कहा, रियासत में ज़रई मकासद और पानी की कमी को पूरा करने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट कालेश्वरम एक जिंदा मिसाल। और प्राइम फंक्शन हॉल मिलाड़ीपल्ली में पुलिस की जानिब से इलाके के रोडी शटर्स के लिए एक शऊर बेदारी प्रोग्राम। कमिश्नर ऑफ पुलिस अंजनी कुमार की सहाफती कॉन्फ्रेंस। ईस्ट जोन पुलिस अंबरपेट ने सेलफोन्स का सरका करने वाले 3 सारकों को किया गिरफ्तार। नासरीन आने दखन की खबरों में फिलहाल इतना ही, मजीद खबरों के लिए आप देखते रहिए सिटी इंडिया न्यूज़, हक की आवाज़।